अब मैं इसको लगाने जा रहा हूँ। ये इसको हमने इस प्रकार लगाना है। ये देखिए साइलेंसर है। मैंने इस प्रकार का इसीलिए बनाया है, सारी गाड़ियों को देखते हुए हर बाइक में ये लग जाएगा। ये इस प्रकार का ही साइलेंसर का जो जो आउटपुट रहता है वो इसी प्रकार का रहता है। और जो भी वीडियो देखी है यूट्यूब पे आपने, तो उसमें यहाँ पे कहीं पे फंसा देते हैं, इस प्रकार से तार को इधर इधर लगा देते हैं और क्या क्या केन वगैरह लगाते हैं। तो उस प्रकार का आपको कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है और बढ़िया रहेगा और गाड़ी देखने में भी आपकी अच्छी लगेगी अगर आप इस पर डिज़ाइन बना देते हैं। तो ऐसा नहीं लगना चाहिए कि यार आपकी जो गाड़ी है वो गांव छाप जैसी, बिल्कुल भी। ये देखिए जैसा कि अब मैं इसको लगा रहा हूँ, इसको बस इस प्रकार से फिट कर दिया अपन ने, है ना। इसको मैंने इस प्रकार से इसको फिट कर दिया है। अब ये लग अच्छा रहा है, इस पर आप थोड़ी डिज़ाइन बना सकते हो। अब ये लग रहा है कि हाँ उन अब देखिए, अब अपन इसकी आवाज़ को टेस्ट करते हैं, क्या ये जिस प्रकार से बना है उतनी अच्छी आवाज़ दे रहा है कि नहीं दे रहा है ये। चलिए तो आप इधर पे ही देखिए, अब इसकी मैं आवाज़ आपको। अब इसका साउंड हम चेंज करेंगे, तो कुछ नहीं करना है। ये जो ट्यूब आपको दिख रही है ना, इसका ये जो ब्लैक कलर का नोज़ल है इसको निकाल लेना है। ये स्टील की इस जो पाइप है इसमें से इस नोज़ल को निकाल लेना है अपने को बस। तो कुछ नहीं, को थोड़ा टाइट रहेगा ये, और ये इसको अपने को साइड में कर लेना है। आप इस प्रकार से रख दिया। अब इसके हम साउंड देखेंगे कि साउंड कैसा आता है इसका। क्या करना है, हमें सबसे पहले एयर फिल्टर बॉक्स खोलना है, जो कि राइट साइड लेफ़्ट साइड की तरफ होता है दोस्तों। सबसे पहले सीट खोल लेंगे हम। मैंने जैसे कि पहले ही खोल के रखा है, क्या है क्योंकि मैं बनाता हूँ वीडियो तो मुझे प्रॉब्लम होती है खुद जब मैं स्क्रू वगैरह खोलने में, तो कैमरा नहीं पकड़ सकते हम, इसलिए मैंने पहले से खोल के रखा है। तो 2 स्क्रू आपको पहले खोल लेने हैं अपने आगे के बॉक्स के। उसके बाद आपको ये एयर फिल्टर है 1 2 3 4 5 दोस्तों, आपको 5 स्क्रू खोल लेने हैं इसके एयर फिल्टर के, और उसको थोड़ा टाइट रहता है, ये निकाल लेते हैं। उसके बाद आपको ये एयर फिल्टर खोलना है। ये जो एयर फिल्टर बॉक्स आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको आपको निकाल लेना है। अब इसको आपको एक साइड रख लेना है, और अब टेस्ट करते हैं हमारी बाइक का साउंड कैसा आ रहा है दोस्तों, बिना कोई एग्जॉस्टर और बिना कोई एयर फिल्टर लगाए। चलिए दोस्तों,